देखो भाई ये कौन सा चैलेंज है। 100 रुपीज रखे हुए हैं भाई, इधर देखना, ये देखिए आप सभी को। और देखो दोस्तों अब ये पानी डाल के पी रहा है, पानी डाला है अभी पिया नहीं है भाई दोस्तों। ये भी यही काम कर रही है सेम। चैलेंज बहुत तगड़ा है, बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल। तो भाई इसके भाई ने तो पानी पी के मुंह में रख लिया और वापस निकाल दिया। उसकी बहन पी गई भाई, पेट में गया, वो कैसे निकाले। अब ये सब जीत गया, चैलेंज जीत गया।